हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है हमारे चैनल स्मार्ट टच में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अपने एंड्रॉयड मोबाइल के लिए बेस्ट ब्यूटीफुल और 3D रिंगटोन कहां से मिलते हैं अपने फ़ोन के लिए। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर पसंद आता है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम प्ले स्टोर पे चलते हैं। प्ले स्टोर पे जाने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है 3D साउंड रिंगटोन्स। ये इसका लोगो है दोस्तों, 3D का। दोस्तों, ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर नहीं मिला तो मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए दोस्तों, हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको बहुत सी रिंगटोन मिलती है दोस्तों एक मैं आपको बजा कर दिखाता हूँ रिंगटोन। यहाँ से बहुत से रिंगटोन है दोस्तों। यहाँ से आप जिस रिंगटोन आपको पसंद आए वो आपकी मोबाइल की रिंगटोन आप रखना चाहते हैं तो यहाँ 3 लाइन पे क्लिक करिए। आप कांटेक्ट आपने जिस पर्सनल नंबर है आपका है तो उस नंबर के लिए रखना चाहते हैं तो यहाँ पे राइट कर दीजिए, या अलार्म के लिए रख लीजिए। आपने सिम के लिए आप यहाँ से रिंगटोन रख सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो के साथ। थैंक यू दोस्तों।